LG रेफ्रिजरेटर मॉडल GL B181RPRW 185 लीटर। प्रॉब्लम नो कूलिंग। ये प्रोटोकॉल में पूरा पानी जमा है और बर्फ़ नहीं है। फ्रिज चालू है, ये भोपला, इसमें सारे फंगस जम चुके हैं। फ्रिज बंद है फिर भी सामान रखने की वजह से। चेक करते हैं प्रॉब्लम। ये है कंप्रेसर, पूरी तरह से ठंडा है, इसका मतलब कंप्रेसर चालू नहीं हुआ। ये है सर्किट बोर्ड, चेक करते। ये है सर्किट बोर्ड, इसको हम चेंज करेंगे अभी। ये है दूसरा सर्किट बोर्ड, ये हम लगाएंगे अभी। इस वक्त चालू किया हमने अभी, 5 मिनट के बाद चालू होगा इन्वर्टर सर्किट। तो 5 मिनट लगता है कंप्रेसर चालू होने के लिए इस मॉडल में।
टाइम लगेगा, 5 मिनट लगेगा, चेंज किया ना, 5 मिनट टाइमिंग लेते हैं। ये नया बॉक्स है। कौन सा? ये विदाउट बॉक्स। विदाउट बॉक्स पेपर में रिपीट किया है, मतलब वो सर्किट नया है। अच्छा, मैंने वो जो था ना, फ्रिज नहीं चल रहा था ना, तो मैं उसका जो ड्रेनेज था वो निकल के वायर ओपन उधर से ओपन करके मैंने सोचा उससे कुछ मतलब नहीं। इसका स्क्रू कहाँ है? स्क्रू है उसी के साथ है। नहीं है, मैं देखा, मैं ट्रे में स्क्रू नहीं था। ट्रे लगा हुआ था ना, ट्रे में नहीं था स्क्रू, नहीं था तो गिर गया, उधर ही गिर गया होगा। हाँ नहीं है वो माने ना, तो मैंने उठा के दिया तो नहीं था ना, वही गिर गया। मैं देखता हूँ, मेरे पास अगर तुम लगाता हूँ एक भी होगा लेकिन इधर ठीक है, कोई बात नहीं। कंप्रेसर चालू हो चुका है, कंडेंसर हीट हो रहा है, फ्रिज चालू हो चुका है। इसमें प्रॉब्लम था, फ्रिज चलता था, कूलिंग करता था, इसके बाद जब बंद होता था तब चालू नहीं होता था, तो इसके लिए हमने सर्किट चेंज किया इसका। वो चालू हो चुका है, कम से कम 4 घंटा तो कूलिंग जाएगा होने में। कंडेंसर हीट हो रहा है, इस सर्किट खराब होने की वजह से कूलिंग का इश्यू था, तो हमने चेंज कर दिया है। हीट हो रहा है कंडेंसर कॉइल। बर्फ पकड़ रहा है, टाइम लगेगा। ओके, अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए गॉड ब्लेस यू।